हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ गाइस। तो आज फिर से मैं आप लोगों के लिए एक चैलेंजिंग वीडियो लेके आई हूँ और थंबनेल देख के आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि मैं किस तरह का वीडियो आज बनाने जा रही हूँ और आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। जी हाँ गाइस, आज का वीडियो जो है वो भी कॉफिंग का वीडियो है। तो आप लोगों ने मुझे कॉमेंट किया था कि कॉफिंग और स्पीच दोनों एक साथ करने के लिए। तो गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास का बेल आइकन जो है उसको भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच जाए। और गाइज और एक बात, आप लोग वीडियो तो देख रहे हो पर लाइक नहीं कर रहे हो, तो प्लीज़ गाइज आप लोग लाइक करो, कॉमेंट करो आप किस तरह का वीडियो देखना चाहते हो आप लोग, तो मैं इसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊँगी। और मेरे पार्टनर के साथ जो वीडियो है वो भी बहुत जल्द आने वाला है। तो गाइज चलिए वीडियो देखते रहे और कॉमेंट करते रहे, ठीक है। बहुत ज़्यादा गर्मी है यहाँ पर, फ़ैन ऑफ करके वीडियो बनाते हैं हम गाइस। बहुत ही मतलब मुश्किलों से वीडियो बना पाते हैं और इतना मुश्किलों से भी आप लोग जो वीडियो बनाते हैं फिर उसके ऊपर जब आप लोगों का मतलब आप लोग देख के कमेंट नहीं करते हो, लाइक नहीं करते हो तो बहुत बुरा लगता है। तो गाइस चलिए वीडियो पे लाइक कमेंट करते रहे, ठीक है। तो गाइस इतना ज़्यादा गर्मी है तो ये जो वीडियो है मैं वीडियो को यहीं पे ख़त्म करती हूँ। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द लेके आऊँगी। तो गाइस चलिए मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज के लिए बाय।